नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं। स्वागत है आप सभी का बेस्ट हेल्थ टिप्स में। दोस्तों, आज मैं आपको बुखार, सर्दी, खांसी जैसे बीमारियों के उपचार के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, सबसे पहले मैं छोटे बच्चे जो 2 माह 3 माह का है उस बच्चे का उपचार के बारे में बता रहा हूं। सबसे पहले आपका बच्चा 2 माह या 3 माह का है, बुखार है, तो सबसे पहले आप ऐसा थर्मामीटर एक खरीद लें। ये थर्मामीटर आप अपने घर में रखिएगा तो बहुत ही फायदा होगा। जी हाँ दोस्तों, ये थर्मामीटर है, एल जैसे आ गया, आप उसको अपने काखा में या मुंह में बच्चे का लगा देना है। ठीक है दोस्तों, ऐसा लगाने के बाद आपका उठने लगेगा पारा। जैसे उठेगा आपको पता हो जाएगा। अगर 100 डिग्री से ऊपर है तो थोड़ा सा दीजिएगा मात्रा दवाई का, और अगर 100 डिग्री से थोड़ा सा कम है तो आप अपने बच्चे को ये जो कालपोल ड्रॉप है, जी हाँ दोस्तों, ये कालपोल ड्रॉप है, बच्चे के लिए बहुत अच्छा दवाई है दोस्तों। जो भी मैं दवाई बताने जा रहा हूँ दोस्तों, ये मैं प्रैक्टिकल खुद कर चुका हूँ दोस्तों। ये मैं प्रैक्टिकल करता हूँ, बच्चे को देता हूँ, बच्चे को बुखार छुड़ाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये कालपोल ड्रॉप दीजिएगा 5 बूंद। ये इसके अंदर में ये ड्रॉप आता है। जी हाँ दोस्तों, ये ड्रॉप से आपको बढ़िया से 5 बूंद दे देना है। ठीक है दोस्तों, उसके साथ में ये कलेबम ड्रॉप आता है। ठीक है दोस्तों, ये कलेबम ड्रॉप इसी का ये है। दी हाँ दोस्तों, ये कलेबम ड्रॉप है, ये एंटीबायोटिक ड्रॉप है। अगर कालपोल ड्रॉप के साथ में दीजिएगा ये ड्रॉप तो इसका काम दुगुना बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, ये बढ़ जाएगा दुगुना। तो दोस्तों, आपने समझ लिए कि आपको कैसे छुड़ाना है। बस दोस्तों, सावधानी रखनी है। बच्चे का जो है माँ जैसे खाना खाने में परहेज करेगा सावधानी से। तो ये सब दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, अपने से आप घर में दवाई देकर आप अपने बच्चे को ठीक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया बुखार का। अगर आपके बच्चे में खांसी है तो आप ये चेरी का एलएस सिरप है, ये भी दे सकते हैं, या नहीं तो एलेक्स ड्रॉप आता है, उसको भी आप दे सकते हैं और आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर अभी तक मेरा चैनल आप अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और बगल में बेल का बटन है उसको दबा दीजिए, ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिल सके और आपको घर बैठे जानकारी मिल सके। आप कोई भी मेडिकल से ये सब दवाई उपलब्ध कर आप अपने का बच्चे का उपचार कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।